क्रिसमस। आपका गिफ्ट कहाँ है? अरे अरे क्या मिला? डॉक्टर सेट कौन दिया? सेंटा दिए। अरे वाह, अरे खुश हो? अच्छा लगा? हाँ, अब उठ जाओ, उठ जाओ। हैं? ओह, दिखाइए अपना डॉक्टर सेट, दिखाइए तो। अरे वाह, बहुत सुंदर। चलिए अब भैया को क्या मिला? चोको। कहाँ गया चॉकलेट? ओ माय गॉड, चॉकलेट। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो देखिए, आज है क्रिसमस, तो आप सभी को मेरी तरफ से मैरी क्रिसमस, हैप्पी क्रिसमस। तो कैसा आप लोग का क्रिसमस बीता हो रहा है, ज़रूर मुझे बताइएगा। और हम लोग का तो बहुत अच्छा होने वाला है, तो बहुत अच्छा होने वाला है। एक्चुअली हमारे कॉलोनी में पार्टी है क्रिसमस की, हर साल होता है क्रिसमस पार्टी, तो पार्टी है और मैं वहीं जा रही हूँ। देखिए बालों में मेहंदी लगाई थी तो मैंने बाल धो लिया है, बहुत ड्राई हो गए थे बाल, तो मैं नुपुर मेहंदी लगाई थी तो वही धोई हूँ, तो अभी सूखे नहीं हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे, और जो भी तैयारी सब हम ही लोग को करना है, जो भी खाना सब बनाना है सब हम ही लोग को मिलकर ही बनाना है। और अभी बॉक्स बज रहा है, तो अभी मैं जा रही हूँ नीचे, और अभी सारी तैयारी करना है सब लेडीज़ लोग इकट्ठी होकर। और आज अनन्या को क्या मिला है क्रिसमस में, क्रिसमस गिफ्ट, तो देखिए क्या मिला है। डॉक्टर सेट। ये देखिए, अनन्या को क्रिसमस पे मिला है डॉक्टर सेट। कौन दिया? सेंटा क्लॉज। सेंटा क्लॉज। बच्चों को बहुत ही खुशी होती है कि मुझे क्रिसमस में कुछ मिले, तो वही इसको डॉक्टर सेट चाहिए था, मिल गया, तो बहुत खुश है। सुबह से ही सबको दिखा रही है कि देखो मुझे डॉक्टर सेट मिला है, डॉक्टर सेट मिला है। तो चलिए, इन लोग का तो क्रिसमस का सेलिब्रेशन हो गया, और देखिए शाम को शायद केक लाए, तो केक का भी जिद कर रही है, तो देखिए क्या होता है। तो चलिए अभी मैं चलती हूँ नीचे और सब तैयारी करने, तो खोल लो, तो चलते हैं नीचे और देखते हैं क्या क्या तैयारियाँ होती हैं। तो चलिए इसी तरह लगातार बने रहिए मैं इस ब्लॉग में, और जैसे शाम की पार्टी में सब लोग एंजॉय करेंगे, और आप लोग भी एंजॉय कीजिएगा। फुल मस्ती, फुल धमाल होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए। देखिए फ्रेंड्स, मैं रेडी हो चुकी हूँ और नीचे हो रहा है क्रिसमस का पार्टी, तो अब जाएंगे। और ये देखिए तन्मय और तानी क्रिसमस का केक लेके आए हैं, और अनन्या ने इसमें, तो आज क्रिसमस का केक आया है, तो तन्मय अब उसे कट करने वाला है। तो चलिए हम लोग एंजॉय करते हैं क्रिसमस का केक, दिखाती हूँ मैं आपको। Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
हाँ चाची को यम्मी है ना। तो चलिए, हो गया क्रिसमस का सेलिब्रेशन। अब हम लोग चलते हैं नीचे और पार्टी को एंजॉय करते हैं। तो चलिए, और ठंड तो बड़ी है, फिर भी स्टॉल लूँगी, ठंडा लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं नीचे। आप लोग भी एंजॉय कीजिए हमारे साथ क्रिसमस का पार्टी। और अनन्या तो केक का एंजॉय कर ही रही है, और कैप भी ले आई है सेंटा का। तो चलिए, हम लोग चलते हैं नीचे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी क्रिसमस पार्टी इस तरह से अच्छे से एंजॉय करते हुए बीत गई, और बहुत अच्छा एंजॉय किया हमने। और खाना खाकर हम लोग कुछ देर बातें करके फिर घर अपने अपने घर चले गए। तो चलिए, अगर आपको मेरा क्रिसमस पार्टी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करके बताइएगा कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने एंजॉय किया।